एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा वर्षा को नहीं एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली बात्या बेंगल प्रभाव में ओडिशा रे हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा लग रही है, किंतु आज ओडिशा रे वर्षा सुखिला पाग देखा मिलिबो एवं आगामी 3 दिन जाए कमिबन शीतर प्रभाव। तेबे जहाँ जमापड़ी आगामी दिन में वर्षार प्रभाव नथिला बेले शीत आसबाक जाउछि। एने आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर कौन सूचना रही चलतु जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करते चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर थे बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपर ऑन कर रखु, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। तेज लेट नक चलतु खबर पर नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली बंगोपसागर आसुवा बात्या बेंगल प्रभाव में एवं ओडिशा किसी स्थान में मध्यम धरणर वर्षा लग रही। गुरुवार जाए दक्षिण ओडिशार किसी जिले में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा होगा नहीं समान रही। आसंता 3 दिन जाए राज्य में शीत कम होगा सहित तापमात्रा विशेष परिवर्तन हेब नहीं बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। एही भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइछि। बात्या बेंगल तमिलनाडु उपकूल में माड़ हेबा परे दुर्बल हो उत्तर पूर्व दिगरे गति करिछि। यार प्रभाव में बंगोपसागर पवन उपकूल मुहां होथिबारु दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में हालुकारू मध्यम वर्षा होउछि। बुधवार पुरी, खोर्धा, गंजाम, गजपति, रायगड़ा, कलाहांडी, नवरंगपुर, कोरापुट और मालकानगिरी गोटे 2टी स्थान में हालुकारू मध्यम वर्षा हो बोली जमापड़ी। से आज अलर्ट जारी कर पाणीपाग केन्द्र पक्षर वर्षा प्रभाव में राज्य में शीत कमी बेले आसंता 3 दिन जाए सर्वनिम्न तापमात्रा विशेष परिवर्तन संभावना हेब नहीं बोली पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेज जहाँ जमापड़ी आगामी दिन में ओडिशा रे वर्षार प्रभाव कमिबो एवं अत्यधिक मात्रा खरार प्रभाव चालू रहिबो। तेबे आसंता 3 दिन जाए ओडिशा रे शीत कमिबो नहीं आकलन कर पाणीपाग केन्द्र पक्षर। तेबे यह आज मुख्य खबर। जदि वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करते सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि आम चैनल प्रथम थर आम चैनल वीडियो देखुं चैनल टी सब्सक्राइब कर पाखर थे बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपर ऑन कर रखु, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट, मिलन, ओडिशा।